हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल हिंदुस्तानी किचन में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ सर्दियों के एकदम खास लड्डू जो दिमाग को तेज करेंगे, थकान दूर करेंगे और सर्दी और जुकाम तो बिल्कुल नहीं होने वाला है इनको खाने के बाद। शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। शुरू करते हैं। इन लड्डुओं को बनाने के लिए मैंने लिया है 100 ग्राम बादाम, 100 ग्राम काजू, 50 ग्राम पिस्ता, 50 ग्राम सनफ्लावर सीड और 50 ग्राम गोंद। सनफ्लावर सीड बहुत ही हेल्दी होता है। अभी सभी ड्राई फ्रूट को एक ग्राइंडर में डाल के दरदरा पीस लीजिए। एक्चुअली मेरी बेटी ड्राई फ्रूट्स कम खाती है तो उसे पीस कर ही लड्डू में डालती हूँ। ये देखिए, इसका एक दरदरा पाउडर सा रेडी हो गया है। इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। मैंने इसको बिल्कुल बारीक नहीं पीसा है। अभी गैस पर एक कढ़ाई चढ़ाएं और इसमें डालें 2 स्पून घी। इन लड्डुओं को घी में बनाने से ये लड्डू और हेल्दी हो जाएंगे। अब इस घी के गर्म होने पर इसमें थोड़ा थोड़ा गोंद डालकर अच्छे से भून लीजिए। ध्यान रखें, गोंद को एक साथ मत डालें। ये गोंद थोड़ा सा फूल जाता है तो गोंद को थोड़ा थोड़ा करके ही फ्राई करें। गोंद अच्छे से भुन चुका है, इसे निकाल लेते हैं। इसी तरह से बचा हुआ गोंद को भी फ्राई कर लीजिए। गोंद फ्राई हो चुका है। सेम कढ़ाई में जो हमने ड्राई फ्रूट दरदरे पीसे थे ना, उन्हें भूनना है। अगर आप चाहें तो पहले ड्राई फ्रूट को फ्राई करें और उसके बाद उसे मिक्सी में दरदरा पीसें, बट मुझे पहले पीस कर भूनना थोड़ा सा इजी लगता है। ये ड्राई फ्रूट भी अच्छे से भुन गए हैं, इसे भी अलग निकाल लेते हैं। अभी फिर से वही कढ़ाई गैस पर चढ़ाते हैं। आप इसमें डालें 4 स्पून देसी घी। ये वही स्पून है जिससे हम नॉर्मली खाना खाते हैं ना, बिल्कुल सेम। घी के गर्म होने पर हम इसमें डालेंगे एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स। इसमें आप डालें 2 टेबल स्पून बेसन। बेसन इन लड्डुओं का टेस्ट बहुत अच्छा करेगा। बेसन को लगभग 30 सेकंड भून लीजिए। ये देखिए, बेसन तले में बैठ गया है, इसका मतलब बेसन अच्छे से भुन चुका है। अब आप इसमें डालें 1 कटोरी आटा। आटे को मीडियम टू लो फ्लेम हमें 5 से 6 मिनट भूनना है, या ऐसा कहें जब तक ये आटा गोल्डन ब्राउन ना हो जाए, इससे खुशबू ना निकले, तब तक इस आटे को भूनना है। ये आटे को मुझे भूनते हुए लगभग 5 मिनट हो चुका है और आटा अच्छे से भुन गया है। बहुत अच्छी एरोमा आ रही है। बारी है इसमें ऐड करने की कुटी इलायची। तो मैंने इसमें 4 कुटी इलायची मिलाई है। आटे में अच्छे से मिक्स कर लें और लगभग 30 सेकंड और भून लीजिए। आटा अच्छे से भुन गया है और इलायची की एरोमा भी अच्छी आ रही है। गैस की फ्लेम को ऑफ करके आटे को ठंडा होने देते हैं। चलते हैं अपनी दूसरी प्रिपरेशन करने। एक आलू मैशर की हेल्प से जो हमने गोंद को भुना था ना, उसे मैश कर लें। बहुत सॉफ्ट होता है गोंद, तो बहुत इजीली मैश हो जाएगा। ये लीजिए, ये भी दरदरा सा पिस गया है। ऑन द अदर हैंड आटा ठंडा हो चुका था, इसे एक परात में निकाल लें। आटे में मिक्स करें मैश किया हुआ गोंद। गोंद बहुत ही हेल्दी होता है और ठंडक में आपकी इम्यूनिटी बूस्टर भी होता है। अब इसमें ऐड करें ड्राई फ्रूट्स। लास्ट में मैं इसमें ऐड कर रही हूँ 1 कटोरी पिसी मिश्री। जब मैं मिश्री को पीस रही थी ना, तो कैमरा ऑफ हो गया था। मैंने इसमें जो धागे वाली मिश्री आती है ना, उसे मिक्सी में अच्छे से पीस लिया है। देखिए ना, बन रहा है लड्डू बिल्कुल हेल्दी। जो डाइट पर है ना, वो भी इन लड्डुओं को खा सकता है। सबको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अगर आपके पास मिश्री नहीं है तो आप चीनी को पीसकर इसमें 1 कटोरी चीनी मिक्स करें।
आटे और मिश्री या चीनी की क्वांटिटी बिल्कुल सेम होनी चाहिए। अब हाथ से अच्छे से मिक्स कीजिए ताकि चीनी, आटा, ड्राई फ्रूट सब अच्छे से मिक्स हो जाए। लास्ट में आपको इसमें ऐड करना है 4 स्पून घी ताकि लड्डू अच्छे से बाइंड हो। घी को आटे में अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब इसमें बाइंडिंग कंसिस्टेंसी आ चुकी है। चलिए स्टार्ट करते हैं लड्डू बाइंड करना। लड्डू सारे एक शेप के बने तो मैंने एक छोटी सी कटोरी ले ली है और उसमें आटे को फिल करके सेम साइज़ के लड्डू बनाऊंगी। एक हाथ से बनाना इजी लगता है तो मैं एक हाथ का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप चाहे तो दोनों हाथ से लड्डुओं को बांध सकते हैं। ये पहला लड्डू रेडी है। एक लड्डू और बना के दिखाती हूँ। सेम कटोरी में आटे को लेकर उसका लड्डू बांधिए। ये लीजिए, दूसरा लड्डू भी तैयार है। इसी तरह से सारे लड्डुओं को बांध लीजिए। लुक एट हाउ टेस्टी एंड हेल्दी दीज लड्डूज़ आर लुकिंग। फ्रेंड्स, आप ये लड्डू कब बना रहे हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और अगर आपको मेरे रेसिपी पसंद आती हैं तो चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। अपना सपोर्ट ऐसे ही बनाए रखें।